अस्सलामुअलैकुम। इस वीडियो में एंड्रॉयड टाइप के मोबाइल फ़ोन्स में चार्जिंग जैक मजबूती और सफाई से लगाने का तरीका बताया गया है, लिहाजा वीडियो का कोई भी पार्ट मिस ना करें और वीडियो को आखिर तक देखें। ये मेरे पास अभी एक कस्टमर मोबाइल लेकर आया है, टेक्नो KC2 स्पार्क 4 के नाम से मशहूर है। उसका कहना है कि चार्जिंग जैक लूज़ हो जाता है। मैंने 2-3 दफ़ा चार्जिंग जैक मुख्तलिफ दुकानदारों से लगवाए हैं, कुछ ही दिनों में लूज़ हो जाता है। ये आप देख रहे हैं, पिन इसकी फिटिंग में नहीं बैठ रही थी। आज मैं आपको इस वीडियो में चार्जिंग जैक मजबूती से लगाने का तरीका बताऊंगा। ये चार्जिंग जैक आपके सामने ही है, लॉक ना होने की वजह से दरमियान से खुल चुका है। बस साबित ये हुआ कि चार्जिंग जैक लॉक ना होने की वजह से चार्जर लगाकर चाबी की तरह घुमाने से चार्जिंग जैक टूट कर खुल जाता है, लिहाजा चार्जिंग जैक को तब्दील करते हुए लॉक करना नहीं भूलेंगे। अब ये फ़ारसी मैंने क्या लिखी है, मैं आपको प्रैक्टिकल करके दिखाता हूँ। प्यारे दोस्तों, मेरा चैनल भी सब्सक्राइब कर दिया करें। आपको इल्म होना चाहिए कि 3 या 4 मिनट की वीडियो बनाते हुए कितनी मेहनत लगती है। ये मेहनत मैं आपकी आसानी के लिए ही कर रहा हूँ। ये चार्जिंग जैक आपके सामने आ चुका है, दरमियान से खुल चुका है। इसके खुलने की वजह क्या थी, मैं आपको इसी वीडियो में ही बताऊंगा। अब इसको तब्दील करना है और साथ माइक लगा हुआ है, तो इस सूरत में मेरे पास इस तरह का चार्जिंग जैक आए तो मैं ब्लेड के ज़रिए 5 कनेक्शन पॉइंट्स जो हैं वो ब्रेक कर देता हूँ। ये कटाई आपने इस तरह करनी है कि बोर्ड के ऊपर ब्लेड रगड़ ना खाए। जब 5 पॉइंट्स ब्रेक हो जाएं, इस तरह सीजर के ऊपर रखने के बाद 4 इनर पॉइंट्स को हीट अप करने के बाद चार्जिंग जैक को बाहर निकाल देना है। बाज़ औक़ात हॉट एयर गन से चार्जिंग जैक उतारते हुए माइक ख़राब हो जाता है और नया माइक आसानी से मिलता नहीं, जिसकी वजह से कस्टमर के साथ बहस हो जाती है। लिहाजा जो भी काम करना होता है नहायत समझदारी और अक्लमंदी से करना होता है। किसी भी किस्म का कोई पॉइंट डैमेज नहीं हुआ। आपके सामने मैंने ब्लेड के ज़रिए और काबिया के ज़रिए चार्जिंग जैक को रिमूव किया है। वायर के ज़रिए एक्स्ट्रा सोल्डर क्लियर कर देना है। खासकर इनर पॉइंट्स क्लियर होने चाहिए। ठीक हो गया जी, बेहतरीन पॉइंट्स तैयार हो चुके हैं। जब भी चार्जिंग जैक रिप्लेस करना है, हमेशा याद रख लें ओरिजिनल होना चाहिए, क्योंकि ओरिजिनल चार्जिंग जैक फिटिंग में अच्छा बैठ जाता है। तरीका देख लें, मैंने बैक साइड पर टिश्यू रखा है और ऊपर से हल्का सा दबा कर रखा हुआ है। इसको चारों इनर पॉइंट्स को रीसोल्ड कर देना है। रीसोल्ड करते हुए हल्का सा दबाव देकर रखना है। 5 पॉइंट्स को भी अच्छी तरह रीसोल्ड कर देना है। ज़रूरत से ज़्यादा पेस्ट और ज़रूरत से ज़्यादा सोल्डर इस्तेमाल नहीं करना। पहले बैक साइड से रीसोल्ड किए थे 4 इनर पॉइंट्स, अब फ्रंट से। CTC और ब्रश से चार्जिंग जैक को वॉश नहीं करना, कॉटन से करना है। CTC और ब्रश से वॉश करने से चार्जिंग जैक के अंदर पेस्ट चला जाता है, जिसकी वजह से मोबाइल बार बार चार्जर रिमूव्ड का साइन देता है। चार्जिंग जैक बेहतरीन तब्दील हो चुका है। ये होता है लॉक। यहाँ पे इसका ये जोड़ है ना, यहाँ पे थोड़ा सा सोल्डर टिका देना होता है, दूसरे लफ्ज़ों में सोल्डर लगा देना होता है। ये देखें कितनी देखने में ही मजबूती नज़र आ रही है।
मैं आपको एक लास्ट में बड़ी ज़बरदस्त चीज़ दिखाऊंगा। इसको मैं ज़रा पैक कर लूँ। लॉक मैंने इसको कर दिया है। ठीक हो गया जी। चार्जर लगा कर देख लेते हैं कि चार्जिंग स्टार्ट हुई है कि नहीं। लीजिए, इसकी चार्जिंग स्टार्ट हो चुकी है और केबल भी बड़ी ज़बरदस्त फिटिंग में बैठ गई है। मोबाइल को मैंने लटका दिया है, उसके बावजूद गिरने का नाम नहीं ले रहा। उम्मीद है आज की वीडियो आपको बहुत पसंद आई होगी। मज़ीद अच्छी वीडियोस देखने के लिए मेरा चैनल साद मोबाइल्स चिन्योट सब्सक्राइब करें। आपकी मोहब्बतों का शुक्रिया।